व्हाट्सअप जय श्री राम राधे राधे हरे कृष्णा। तो संडे राइड को हम यहाँ से कंटिन्यू करते हैं। हाँ, मेरे को ऐसा नहीं लगा था कि मैं ऐसा एडिट करने वाला हूँ। तो फर्स्ट पार्ट जो भी नहीं देखे वो जाके देखो, एंड काफी अच्छा एडिट मारा है मैंने। एंड चलो फिर स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। थोड़ा सपोर्ट दिखाओ यार। बाय द वे, आज मैं शॉपिंग भी करने जा रहा हूँ एंड उसके साथ साथ में मेरे को बाइक सर्विसिंग पे देना है। साथ में थोड़ा सा बैंक बोल रहा हूँ, मतलब शोरूम में काम है इसके कुछ पेपर को लेके। एंड थोड़ा बहुत गड़बड़ी किया है शोरूम ये फाइनेंसर ने इस बाइक के साथ, तो वो भी थोड़ा बात करना है। काफ़ी सारा काम है एंड सोचा संडे राइड भी बना लूँगा। देख रहे हो कितना सारा काम के बीच। और मैं एक चीज़ बताना भूल गया कि मैं बोलबम जा रहा हूँ गाइस। तो बोलबम के लिए निकल रहा हूँ, तो मेरे को क्लॉथ भी लेने थे, तो सोचा आज ही ले लेता हूँ, क्या बार बार फिर बोला। आज जा ही रहा हूँ तो ले ही लूँगा ना। एंड अदर काम और है, छोटे छोटे से काम है, इसके अलावा जो बड़े बड़े थे वो गिनवा दिया। तो राइड मज़ा करो। मैं इधर से ही चलता हूँ, ठीक है। इधर का रूट वे बहुत गंदा है देखो, क्योंकि मैं डेली इस पे चलता हूँ, तो मेरे को इतना तो कंफर्म हो गया है कि किधर से जाना है किधर से नहीं। एंड चेक करो, क्या बोलते हो, 20 टच किया जाए। भाई ऐसे मत चला करो भाई, हॉर्न देते हैं तो कम से कम दौड़ दिया आया करो। नहीं दौड़ते हो तो थोड़ा आगे पीछे हो जाया करो। देख लो इधर का रोड ही बहुत गंदा है। मेरे को एक बार हवा चेक करवा लेना चाहिए, साथ में फ्यूल अप भी। यहाँ वाला तो हवा वाला ये ख़राब हो चुका है, तो फ्यूल अप इम्पोर्टेंट है। एंड अरे यार 2-3 बार मेरे को 95 अवेलेबल नहीं मिला, इसलिए मेरे को ऐसा इशू फेस करना पड़ रहा है। मैं नॉर्मल डलवाता ही नहीं हूँ, क्योंकि नॉर्मल में बहुत इशू है गाइस, बहुत ज़्यादा, थोड़ा मोड़ा नहीं। चेक मारूँ क्या? है 95, तो ले लेने में ही फ़ायदा है कि आते वक्त लिया जाएगा। अगर कहीं और राइड पे गया तो फंस सकता हूँ मैं। पर चलो देखते हैं, वहाँ पे भी एक 95 मिलता है एक जगह पे। अगर मिला तो सही है, नहीं मिला तो इतना तो फ्यूल होगा ही कि मैं आ जाऊँगा। एक क्या बोलते हैं उसको, फुट्टी दिखा रहा है। ओह ड्यूक, मज़ा आ गया भाई। ड्यूक आ जाओ, रेस के साथ आ जाओ यार। तो एक ये भी है, बहुत दिनों बाद गाड़ी चला रहा हूँ, थोड़ा मज़ा सा आ रहा है मेरे को एंड अच्छा भी लग रहा है। बाकी आजकल गाड़ी अपना निकलता ही नहीं है, क्या बोलूँ। मैं सोचा ड्यूक वाला आएगा मेरे साथ, उसको डर लग गया क्या। अभी देखो आगे चेक करवा लूँगा शोरूम में जाके कि मैं 3000 के आसपास जाके मोबिल अपना चेंज करवाता हूँ। नहीं होगा तो सिर्फ ब्रेक मतलब ब्रेक ये चैन शू करवा लूँगा एंड चैन क्लीन करवा लूँगा, ये सब चीज़ करवा ही लूँगा। काश मेरी भी एक जीएफ होती। जीएफ ना सही बेस्ट फ्रेंड होती, बेस्ट फ्रेंड ना सही फ्रेंड होती, फ्रेंड ना सही कम से कम एक दोस्त तो होती। अच्छा बट अपन का ज़िंदगी में बस जाने दो, मूड मत खराब करो मेरा। अब एक मीम देख रहा था, मेरे को अचानक से याद आया, बताता हूँ। बहुत ज़्यादा फनी था भाई। बहुत पहले का मीम आई थिंक। तो सबसे पहले तो अभी रवि किशन जी छाए हुए हैं हमारे, पूरा चेकिंग हो रहा है क्या? हाँ हो तो रहा है। रलैया कभी भी हो जाता है किसी का। तो मैं इस सब से डरता हूँ बड़ो, क्योंकि क्या झूठ में चालान वालान मरवाना। तो एक वही है, इसलिए आज शोरूम भी जा रहा हूँ। तिरछी निगाहों से ना देख, ना देख।
ओह माय गॉड, मैंने ध्यान ही नहीं दिया कि इधर इधर पास हो रहा है। मतलब इधर भी क्रॉस ले लिया था। बताओ ना, मैं कुछ सोच रहा था दिमाग में कि अभी कैसे कॉल करूँगा एंड मैंने पूरा चौक ही पार कर दिया सोचते सोचते। मैं ध्यान ही नहीं दिया कि किधर के लोग पार हो रहे हैं। फिर देखा ये कार को, तो मेरे को लगा हाँ सही पार हुआ मैं। यहीं पे पेट्रोल का था। देख लेता हूँ, अगर 95 अवेलेबल होगा तो सही है। रेस्टोरेंट, बहुत कचरा है, निकालिए ना, जाएंगे। बड़ी सारा गाड़ी लगल है, बड़ी सारा गाड़ी लगल है। अरे नहीं, जरूरी है बात समझ, गाड़ी समझिए ना बात को।